जय बप्पा की, जय बप्पा की। अबे दोगले ओए बाहर निकल, चल ले बाहर निकल, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा तो तेरे दिल क्या हुआ? मैंने सुना तुसी नवी वॉशिंग मशीन ले आयो। मशीन हाँ लिया। अरे बधाइयों जी बधाइयों, माला पिनाओ माला पिनाओ। चप्पल की चाहिए माला। होगी। हाँ ये ले दक्षिणा, दक्षिणा दे। चले हम कच्चा भी लाते हैं तो तुझे बताते हैं, और तू वॉशिंग मशीन ले आ। वीडियो को लाइक शेयर जरूर दिखा कीजिएगा, washing दोस्त machine, चैनल पर सब्सक्राइब ये रही। जरूर कीजिए। रो क्यों रहे हो? मैं भाई जिंदगी पहली में बार पहली washing बार machine। इतने पास से वॉशिंग मशीन देखी है। चले यहाँ पे तो पेट्रोल लगता होगा, नहीं तो क्या डीजल वाली है? नहीं तो ओहो डल्ले बचत कर रहे, सीएनजी वाली लेके आए हैं। बिल्कुल नहीं। तो किससे चलती है? डल्ले। बिजली से। ओहो डल्ले सस्ती वाली लेके आ गया। मस्त तो मेरे यहाँ जो डल्ले। वॉशिंग मशीन है ना, सरसों के तेल से चलती है, सरसों के वीडियो तेल पसंद है, वीडियो को से। लाइक मैं तुम्हारी करिए, कसम सब्सक्राइब कीजिए। अमीरों वाली